आपको साधारण सर्दी जुकाम है या कोरोना वायरस, कैसे पहचानें? टाइम्स के सभी दर्शकों का खबरों का पंचनामा में स्वागत है। आज का हमारा विषय है कैसे पहचानें कि आपको साधारण सर्दी जुकाम है या फिर कोरोना वायरस। खांसी, जुकाम या बुखार जो सर्दियों और बदलते मौसम में सामान्य लगते हैं, अब लोगों के हाथ पांव फुला रहे हैं। वजह है कोरोना वायरस। इस कोरोना वायरस के लक्षण इन्हीं सामान्य रोगी जैसे होते हैं, इसलिए लोगों को कुछ समझ नहीं आता। ऐसे में सब खौफ में जी रहे हैं कि कहीं उन्हें या उनके बगल में तेजी से छींक रहा शख्स कोरोना की चपेट में तो नहीं है। अगर आप भी इसी डर से दो चार हो रहे हैं तो आज जान लीजिए कि कोरोना और सामान्य खांसी जुकाम में फर्क क्या है। अगर आपको सिर्फ सूखी खांसी है तो यह कोरोना नहीं है, बल्कि ये पॉल्यूशन की वजह से है। अगर खांसी के साथ किसी को बलगम आ रहा है, नाक बह रही है तो डरे नहीं, ये एलर्जी की वजह हो सकती है, लेकिन कोरोना नहीं है। दोस्तों, स्वाइन फ्लू का नाम आपने पिछले दिनों जरूर सुना होगा। इस जानलेवा बीमारी ने करीब 18,000 से ज्यादा जानें ली थी। दोनों के लक्षण काफी हद तक एक जैसे हैं, इसलिए इसके अंतर को ठीक से समझना जरूरी है। कोरोना के मामले में शख्स को नॉर्मल जुकाम, खांसी और गले की खराश होती है। कुछ सीरियस केसों में यह फेफड़ों में इंफेक्शन पैदा करता है। वहीं स्वाइन फ्लू में खांसी और फेफड़ों में इंफेक्शन होने की संभावना ज्यादा होती है। अब बड़ा सवाल यह है कि कोरोना होने के चांस कब हैं? देखिए, अगर तेज बुखार है, साथ ही सूखी खांसी है और सांस भी फूल रही है तो आपको कोरोना हो सकता है। ध्यान दीजिए, यहां भी टेस्ट के बिना किसी नतीजे पे नहीं पहुंचना है। डॉक्टर, केंद्र और राज्य सरकारें भी लगातार कोरोना से नहीं डरने और सिर्फ सावधानियां बरतने को कह रही हैं। यह सही भी है, क्योंकि कोरोना एक नॉर्मल फ्लू जैसा है जिसके खुद ठीक होने के चांस रहते हैं। हालात उनकी बिगड़ती है जिसकी उम्र ज्यादा है या इम्यून सिस्टम कमजोर है। कोरोना से बचने के लिए कुछ सिंपल कदम आपको उठाने हैं। इसमें ग्रुप में जमा होना, सार्वजनिक कार्यक्रम में शामिल होना आपको कुछ दिन अवॉइड करना होगा। साथ ही हाथ मिलाने की जगह अब नमस्ते करना है। साफ सफाई का विशेष ध्यान रखकर भी कोरोना से बचा जा सकता है। साथ ही सोशल मीडिया पे गुमराह करने वाले मैसेजेस से बचना है। तो आज के लिए सिर्फ इतना ही। इंतजार करिए खबरों के पंचनामा के अगले एपिसोड का, क्योंकि यहां हम रखते हैं हर खबर पे पैनी नजर। अगर आपके पास भी ऐसा कोई टॉपिक है जिस पे आपको लगता है कि चर्चा होनी चाहिए तो हमें ईमेल करें खबरों का पंचनामा @gmail.com पे। नमस्कार।